भाई तो अपना चैन स्पोकेट पूरा आपको बताया था कि आवाज़ आती है, चैन बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब कर रही थी। तो भाई फाइनली चैन स्पोकेट आ गया पूरा। अभी पूरा दिखाते हैं आपको क्या क्या सामान आया उसमें। अभी ये आप देख सकते हैं चैन स्पोकेट है और यहाँ पे गाड़ी अपनी खुल रही है। तो चलिए पहले गाड़ी खुलती है फिर उसके बाद मिलते हैं आपको। चैन स्पोकेट दिखाते हैं क्या क्या सामान आया, मुझे कितने का पूरा पड़ाएगा, इस कितना प्राइस है उसका, सब कुछ बता दें अभी। भाई तो यहाँ पर थोड़ा पूरा बस स्टैंड है, इस वजह से थोड़ा इग्नोर करना। और चैन स्पोकेट निकलने लगा, पहले ये चैन स्पोकेट निकलेगा पूरा। अभी टायर खुल रहा है। तो पहले ये बस चैन निकल जाए। इसकी कंडीशन यार बहुत ही ज़्यादा ख़राब हो गई है। ये ऊपर गरारी टाइप का जैसे चक्की चलती थी ना वैसे चलता था। आपको चैन स्पोकेट का पूरा सामान दिखाते हैं। ये आप देख ही सकते हैं, स्पोकेट है शायद, और चैन इसके अंदर है। ओ इसमें ग्रीस लगाया बहुत अभी तो। चैन इसके अंदर है और अलग अलग आता है पूरा सिस्टम। अगर आपको चैन अलग से टलवानी है तो वो आप ले सकते हैं। स्पोकेट अगर ख़राब हुआ तो वो भी आप अलग से निकाल ले सकते हैं। और ये छोटा वाला स्पोकेट बोल सकते हैं इसको, मुझे आइडिया नहीं है क्या बोलते हैं, लेकिन आप चेक कर सकते हैं। एक सेकेंड, ये वाला पूरा चेंज होगा, ये पूरा ही खराब भाई, पूरा चेंज होगा। मैंने स्प्रे वगैरह पे बिल्कुल भी ध्यान नहीं दिया चैन पर, तो इस वजह से मेरी ओनली 20,000 25,000 में चैन स्पोकेट चेंज होने लगा गाइस। तो कृपया स्प्रे पर ज़्यादा ध्यान दें। और मोटोल का या कोई भी हो कंपनी कुछ भी, लेकिन ओरिजिनल ज़रूर डालें। ये 100 200 वाली नहीं डालें, नहीं तो उसमें दिक्कत आने लगती है। तो आपको बता दिया। और मुझे पूरा कंप्लीट पड़ा 2500 का पूरा चैन स्पोकेट पड़ा। तो अभी यहाँ पे डालते हैं भाई। टायर निकल गया है, यहाँ पे जो स्पोकेट है वो खुल रहा है टायर से निकल के। और अपना मई पाल आ गया भाई, मई पाल आ गया, बाइक उठाने गया था। और रोहित भी आ गया, रोहित की बाइक इस साइड रखी है। ये लोग आ रहे हैं। स्पोकेट गया डालने। पुराना वाला कैसा है, साइज तो सेम है ना, है ना। ये भाई इसकी कंडीशन देखिए, थोड़ा अंधेरा हो गया भाई, एडजस्ट करना पड़ेगा भाई। कंडीशन आप देख सकते हैं, ये पूरे निकल गए, पूरे घुल गए भाई। और ये नया वाला भी डल रहा है, और इस साइड से ये अंदर वाला निकल रहा है भाई, ये अंदर वाला भी निकल रहा है। मुझे भाई तो सब कुछ घस गया है अभी, लेकिन छोटा वाला स्पोकेट है वो रह गया है। और जो नई वाली चैन है वो डली है, पुरानी वाली नीचे डली है। तो भाई बैक को डिस्टर्ब ना हो जाए, बैठ कर रहा है भाई। और अभी गरारी वगैरह जो पैनल है ना गियर वाला वो कस रहा है। उसके बाद चैन तो डल गई है। मुझे भाई तो अभी ट्राई करने लगा, और स्पोकेट और चैन दोनों होती हैं। सब छोटा वाला स्पोकेट रह गया है, जो कि छोटू सा सुदर्शन उंगली में फंसाओ और घुमाते जाओ। भाई तो टायर कसने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। और डिस्ट्रैक्ट का ये दोनों देखो देख के हंस रहे हैं। और ऊपर पहुँच गई, कैसा खेल है समझ में नहीं आ रहा। चैन कैसे डलेगी, चैन डलेगी शायद कटेगी कुछ अंदर से। अरे भाई अंदर से मैं सोच रहा बाहर से। छोटा वाला स्पोकेट भी कैसी है भाई,
लो भाई कस गया थोड़ा चलने में और स्मूथ होगी, और एवरेज में भी थोड़ा बहुत फ़र्क मिलेगा क्योंकि चक्की चलती थी पहले। तो भाई कंप्लीट ही हो गया काम पूरा, बस पीछे का रह गया, चैन बॉक्स लगनी है पीछे वाले इस पॉकेट में, और यहाँ पर बैक स्क्रू लग रहे हैं। और भाई साहब हो गया पूरा काम, बस लो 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 भाई चैन चढ़नी बाकी है, लो चढ़ रही है भाई चैन। ओ भाई बिल्कुल बिल्कुल फिट लगे, नहीं तो पहले नीचे कम से कम इतना इंच नीचे डली रहती थी भाई, इतनी ढीली थी और चक्की जैसी चलती थी। भाई चेन का लक्ष्मण झूला बना रहता था, उस पर कोई भी आके झूला झूल सकता था। ये भाई सब कुछ कंप्लीट हो गया, बस थोड़ी चलाएंगे, उसमें थोड़ा देखते हैं कैसा लग रहा है, कैसा फील हो रहा है भाई। तो भाई अब चैन कर सकते हो भाई, मस्त कसी हुई यार, ढीली ना हो, नहीं करते ना बोले, आवाज़ ना दे बस, यही वजह से नहीं चलो भाई यार।